बहुत देर से मैंने इसको बूस्टिंग रखा हुआ है, तो देखते हैं। चलिए अभी इसका। हाय दोस्तों, मेरा नाम है इमरान। आप देख रहे हैं इस्लाम टू टेक यूट्यूब चैनल। अगर दोस्तों आप अभी तक मेरे यूट्यूब चैनल पे नए आए हैं और मेरे यूट्यूब वीडियोस आपको पसंद आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। अगर वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। तो वीडियो आज मैं आप तो दोस्तों आज मैं आपको इस वीडियो में दिखाने जा रहा हूँ कि अगर नोकिया लुमिया, मेरे हाथ में नोकिया लुमिया 430 मोबाइल, जिसमें एक प्रॉब्लम है। जैसे ही हम मोबाइल को ऑन करते हैं तो माइक्रोसॉफ्ट बोल के दिखा के फिर थोड़ी देर में बैटरी इस तरह से दिखाने लगता है। तो इसका मतलब ये है कि बैटरी एकदम ड्रेन हो चुकी है, यानी कि बैटरी में कुछ भी पावर नहीं है। तो ऐसे टाइम में हम क्या करेंगे, बैटरी को आप 4 से 5 घंटे तक चार्जिंग रख के इसको रीबूस्ट कर सकते हैं। अगर ऐसा नहीं है तो आप नज़दीक वाले मोबाइल शॉप में जाके बैटरी को बूस्टिंग करवा सकते हो। तो बैटरी को बूस्टिंग करने के लिए हमारे पास जो है एक बूस्टिंग मशीन है, जो कि यहाँ आप देख सकते हैं, जो लाइट्स लग रही है, ये बूस्टिंग मशीन है फ्रेंड्स। तो इसमें रेड और ब्लैक प्रोब होता है, जो कि इस तरह दिखता। मैंने इसका चेंज कर दिया है, रेड प्रोब को येलो लगा दिया है ताकि वाइट जो है एक्सटेंशन हो सके, और ब्लैक प्रोब को मैंने ब्लू वाइट सेट कर दिया है। तो मैं क्या करूँगा, इस पर अगर देख सकते हैं तो यहाँ हमको 3 पिंस दिखाई देंगे। तो यहाँ आप सिंबल देख सकते हैं, माइनस और प्लस। रेड मतलब प्लस होता है, ब्लैक माइनस मतलब ब्लैक, ये ब्लैक होता है। तो हम क्या करेंगे, बूस्टिंग करने के लिए ब्लैक प्रोब को, जैसे मैंने बताया कि ब्लू और ब्लैक हो है इधर मेरे बूस्टर में, तो मैं माइनस में ब्लैक पर रखूँगा और रेड प्रोब को प्लस पे रखूँगा। तो जैसे ही मैं इस तरह से रखता हूँ तो आप यहाँ देख सकते हैं कि लाइट जो है इधर, आप जो लाइट है वहाँ डिम हो जाएगी। देखिए लाइट जो है डिम हो गई है। तो दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि पहले हम क्या करेंगे। पहले इसका जो पावर है 3.7 या 3.8 होना चाहिए हर बैटरी में। तो हम पहले इसका पावर चेक कर लेते हैं कि कितना है। आप मल्टीमीटर के पॉइंट को डीसी वोल्टेज यानी कि V माइनस पे 20 पे रख के चेक करना है। तो इसको हम इस तरह से चेक करेंगे, ब्लैक प्रोब को माइनस पे रखेंगे और रेड प्रोब को प्लस पे रखेंगे। जैसे ही हम इसको रखेंगे तो आप देख सकते हैं मल्टीमीटर में 3.52 का वोल्टेज दिखा रहा है। इसका मतलब बैटरी का वोल्टेज जो है कम हो चुका है। तो हम क्या करेंगे, इसको बूस्ट करेंगे। तो बूस्ट करने के लिए मैंने जैसे बताया, इस तरह से आप देख सकते हैं कि हाँ, जो लाइट है वो डिम होनी चाहिए। तो इसका मतलब है कि ये बूस्टिंग हो रही है। तो दोस्तों थोड़ी देर के लिए मैं इसको ऐसे ही पकड़ा रहूँगा ताकि बैटरी का जो सही वोल्टेज है वो सही वोल्टेज पे आ जाए बूस्टिंग होकर। तो दोस्तों अभी बहुत देर से मैंने इसको बूस्टिंग रखा हुआ है, तो देखते हैं। चलिए अभी इसका तो देखते हैं अभी इसका वोल्टेज कितना बताता है। तो जैसे ही मैंने पहले कहा था कि ब्लैक प्रोब माइनस पे और रेड प्रोब प्लस पे, पहले हमने जब चेक किया था तो 3.57 ऐसा कुछ दिखा रहा था, बल्कि दिखाना था कि 3.7। तो ये अभी 3.68 दिखा रहा है। तो मतलब और कुछ देर इसको बूस्टिंग रखना पड़ेगा। तो चलिए दोस्तों अभी फिर से चेक कर लेते हैं कि इसका वोल्टेज कितना दिखा रहा है। 3.7 दिखाना चाहिए। हाँ, ये बराबर है, 3.7 दिखा रहा है दोस्तों। तो अभी पहले जब हम देखे थे तो क्या हो रहा था, बैटरी का लोगो दिखा के मोबाइल
बंद हो रहा था। ऐसे में अगर ऐसा दिखाता है, लोगो दिखा के बंद होता है, तो चार्जिंग भी नहीं चढ़ेगा आपका। अगर 4 से 5 घंटे आप ऐसे ही चार्जिंग में रख के छोड़ देते तभी जाके आपका चार्जिंग शो करेगा और मोबाइल ऑन होगा। अगर ऐसा नहीं है तो आप बूस्टिंग के ज़रिए इस तरह से बैटरी को बूस्टअप कर सकते। अभी देखते हैं कि मोबाइल ऑन होगा कि नहीं। तो हम मोबाइल ऑन करते हैं। तो देखिए दोस्तों, पहले क्या हुआ था, इतनी देर में हमको चार्जिंग जो है, चार्जिंग का लोगो जो है वो दिखाने लगा था, लेकिन अभी नहीं दिखा रहा है। देखिए मोबाइल जो है ऑन हो गया है। इसका मतलब मोबाइल में कुछ भी फॉल्ट नहीं था, बस फॉल्ट था तो बैटरी का, जो कि एकदम ड्रेन हो चुकी थी, जिसका पावर पूरा डाउन हो चुका था। तो बैटरी को बूस्टिंग रख के हमने बैटरी जो है सही कर दी है। तो अभी जो है एकदम मोबाइल एकदम ठीक चल रहा है। तो यही था, ना कि चार्जिंग का पिन प्रॉब्लम था, ना तो कोई बोर्ड में प्रॉब्लम था, ना तो शॉर्टेज थी, बस प्रॉब्लम था तो सिर्फ बैटरी का। तो इस तरह से आप भी जो है अपनी बैटरी को बूस्टिंग करके ठीक कर सकते हो दोस्तों। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिएगा, थम्स अप बटन पे क्लिक कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं या अभी तक आप सब्सक्राइब नहीं किए तो प्लीज़ दोस्तों सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट कीजिएगा, ताकि मैं ऐसे ही वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा। तो वीडियो देखने के लिए धन्यवाद फ्रेंड्स, आपका दिन शुभ हो।